हे गाइस, स्वागत है आपका। आज हम आपके लिए लेके आए हैं ढाबा स्टाइल आलू शिमला मिर्च। अगर आपको हमारे वीडियोस अच्छे लग रहे हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर कर दें और फ्यूचर अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं।